अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तो यार आज जो है ना हमने बहुत ही ज़्यादा प्यार से पिजन का शिकार किया है। ये देखें यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहे हैं यार हमारे किंग का पेयर पूरे का पूरा, और बाकी सब पिजन्स को भी ना मैंने इधर फीड वगैरह डाल दी थी। और यार अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ जिस पिजन का मैंने शिकार किया है। ये चेक करें माशाल्लाह से यार कितना ही ज़्यादा नायाब सा पिजन है, किंग का ही पिजन है हमने जिसका शिकार किया है। और यार जिस डक के बेबी के ऊपर हमारे जो राजा है इसने हमला किया था ना कल, यार उस बेचारे के साथ ना बहुत ज़्यादा बुरा हो चुका है कि वो ना एक्सपायर हो गया, हमारे सेटअप के ऊपर नहीं रहा हमारे बीच अब। यार ये देखे बेचारे के साथ ना कितना ही ज़्यादा जुल्म हुआ है, एक्सपायर हो चुका है बेचारा। अभी ना मैं इस वाले पिजन को इनके साथ ही खोल देता हूँ ताकि ये भी बाहर जाके ना खुद ब खुद ही निकल के फीड वगैरह खा ले। तो यार नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।